आप ये तो जानते ही होंगे कि काली खांसी एक भयंकर किस्म की खांसी है जो आपको कमजोर बना सकती है। ये हवा के जरिए एक इंसान से दूसरे इंसान तक फैलती है। इससे हमें काफी बचकर रहना चाहिए ताकि ऐसी भयानक बीमारी हमें ना हो पाए। इसी को देखते हुए आज हम आपको खांसी के घरेलू उपचार बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको इसके लक्षण जानना बेहद जरूरी है। आइए जानते हैं काली खांसी के लक्षण क्या है। सांस फूलना, गले में बलगम आना, मुंह सूखना, थका हुआ महसूस होना, ये इनके लक्षणों में है। अब बात करते हैं उपचार की, तो आपको बताएंगे काली खांसी से पीड़ित लोग अगर अनार के छिलके का सेवन करेंगे तो ऐसे में वे इस बीमारी से जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। अनार के छिलकों का सेवन करने से पहले इन्हें धूप में सुखा लें। सुखाने के बाद इनका बारीक मिश्रण बना लें। रोज सुबह शाम एक एक चम्मच इसका सेवन करें। ऐसा नियमित रूप से 15 दिनों तक करें, फायदा मिलेगा। क्यूरियन हेल्थ डेस्क से अंकुर अस्थाना की रिपोर्ट।